अगर आप भोजपुरी की ताजा खबरों को देखना चाहते हो तुरंत ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दबाएं और बेल आइकन को दबाएं, जिससे नई वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच जाएगी। जान लीजिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। दोस्तों, भोजपुरी फिल्मों के सुपरस्टार खेसारी लाल यादव बीती रात वैशाली में एक स्टेज शो करने गए थे। वहां पर एक शो था, शो का नाम था एक शाम शहीदों के नाम। उसमें सुपरस्टार खेसारी लाल यादव का एक बेहतरीन स्टेज शो का आयोजन किया गया था, लेकिन स्टेज शो जैसे ही शुरू हुआ खेसारी लाल यादव पर पथराव हुआ और खेसारी लाल यादव की जान जाते जाते बची। आप लोगों को बताते चले, खेसारी लाल यादव ने खुद अगले दिन फेसबुक लाइव पर आकर जानकारी दी। उन्होंने कहा कि मेरी कार के सभी शीशे टूट गए और मेरे कई साथियों को गंभीर चोटें भी लगी हैं। उन्होंने इस हमले का जिम्मेवार सुधीर सिंह को ठहराया। जी हां, उन्होंने कहा कि सुधीर सिंह की चाल है, उन्होंने मेरे ऊपर आक्रमण करवाया, जिसके कारण कल मेरी जान भी जा सकती थी। इसी को देखते हुए दोस्तों, खेसारी लाल यादव के जो फैन थे उन्होंने पहले तो सोशल मीडिया पर खूब गुस्सा निकाला, सुधीर सिंह को बहुत खरी सुनाई। उसके बाद 31 तारीख यानी 31 अक्टूबर को बिहार बंद करने की बात कही और बिहार बंद में हमें कई जगह पर हिंसा भी देखने को मिली। आप लोगों को बता दें, पूरे बिहार में तकरीबन बिहार बंद किया गया था। और बड़ी बात तो ये है कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का रास्ता भी एक जगह पर रोका खेसारी लाल यादव के चाहने वालों ने। उसके बाद खेसारी लाल यादव के सपोर्ट में बहुत सारे नारे हमें 31 तारीख को यानी 31 अक्टूबर को देखने को मिले। दोस्तों, अब ये बात फिलहाल सरकार, जी हाँ, बीजेपी सरकार तक पहुंच चुकी है। आप लोगों को बताते चले, जाना माना नाम अभिमन्यु यादव खेसारी लाल यादव की दास्तां सुनाने के लिए दिल्ली पहुंचे। जी हाँ, हमारे हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर के घर अभिमन्यु यादव पहुंचे और उन्होंने बिहार के कलाकारों को लेकर बात कही। उन्होंने कहा कि बिहार के गायक बिहार में सेफ नहीं है, इनके लिए सरकार कुछ सख्त कदम उठाए। उन्होंने ये भी कहा कि आपकी सरकार जेपी में और मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस समस्या का हल जरूर निकालेंगे। आप लोगों को बताते चले, ये बात फिलहाल मोदी तक पहुंच चुकी है, बीजेपी सरकार तक पहुंच चुकी है। अब देखते हैं बीजेपी सरकार इस पर क्या करते हैं। फिलहाल राजनाथ सिंह ने इस बात का आश्वासन दिया है कि जल्द ही हम इसका हल करेंगे और कुछ बेहतर करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, आप लोग ये फेसबुक पोस्ट देख सकते हो, जिस पोस्ट में अभिमन्यु यादव ने राजनाथ सिंह के साथ कुछ फोटो सोशल मीडिया पर शेयर किए। उन्होंने लिखा, भारत के माननीय गृह मंत्री श्री राजनाथ जी से आज दिल्ली स्थित उनके आवास पर मिलकर बिहार के कलाकारों के ऊपर हो रहे हिंसक हमलों की जानकारी देते हुए कलाकारों को पुख्ता सुरक्षा दी जाए, इसके लिए टीम अभिमन्यु की तरफ से ज्ञापन सौंपा गया। पिछले कुछ सालों में चाहे खेसारी लाल यादव जी हो या पवन सिंह जी, रितेश पांडे जी, सिर्फ ये ही नहीं बल्कि इनके अलावा अन्य कलाकारों पे भीड़ हिंसक प्रवृत्ति का शिकार बन चुके हैं। इस प्रकार की घटना से आम जनता भी उसी हिंसा का शिकार हो जाती। आदरणीय गृह मंत्री जी ने इस मामले पर उचित निर्णय का भरोसा दिया। कलाकारों का सम्मान हो, उनकी सुरक्षा की पुख्ता व्यवस्था हो, यह हमारी भी जिम्मेवारी है। आखिर हमारा प्रदेश हमारी जिम्मेवारी है। तो दोस्तों, ये पोस्ट जो है अभिमन्यु ने शेयर की है और कुछ फोटो जो है राजनाथ सिंह के साथ उन्होंने शेयर की, आप लोग देख सकते हो। और बड़ी खबर ये है कि फिलहाल खेसारी लाल यादव का मामला जो है नरेंद्र मोदी तक पहुंच चुका है। अब देखते हैं बिहार के कलाकारों को लेकर नरेंद्र मोदी की सरकार, बीजेपी सरकार क्या करती है। वैसे आपकी इस बारे में क्या विचार है, हमें अपना सुझाव जो है जरूर दें कमेंट सेक्शन के माध्यम से। शुक्रिया।